माय न्यू फ्रिज। लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। देखिए गाइस, आप विश्वास नहीं करोगे, एक्सपीरियंस के साथ कह रही हूँ। मैंने अपना दूध इसमें रात भर रखा था और इतनी गर्मी में मेरा दूध नहीं फटा है। मैंने 12 बजे दूध की चाय बनाई है। आई कांट बिलीव दिस। मैं आपको क्या ही बताऊँ, मैंने पूरा एकदम सर्च करके आपको ये बताया है। तो आप भी अपने कूलर में इस तरह रख के अपना दूध को बचा सकते हैं जिसके पास फ्रिज नहीं है। प्लीज़ गाइस, आप भी नए नए वीडियो लाते रहते हैं इतनी मेहनत से, तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।